नमस्कार भाइयों। और देखो ये इको गाड़ी है, इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है, जिससे गाड़ी स्टार्ट करेगा ना वो गाड़ी बंद हो जाता है। देखो ये देखो कैसे गाड़ी मिसिंग कर रहा है और देखो गाड़ी बंद हो गई। ये 2 नंबर ना काम नहीं कर रहा है, 3 नंबर सॉरी 3 नंबर काम नहीं कर रहा है प्लग। और देखो ये वाला प्लग कैसा है, तो ये भी ऐसा रहना चाहिए प्लग। देखो ये भी सेम रहना। टैपेड को हमने खोल दिया है, अभी ये पहला नहीं जा रहा, देखो अब इसमें भी जा रहा। देखो चारों को मिला दिए और देखो फ्री हो गया। नहीं तो ये सब, ये देखिए हमने प्लग को भी पूरा क्लीन कर दिया, तो प्लग भी हम लगा देंगे। अभी परफेक्ट हो गया है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब भी करो, फॉलो भी करो।